Hello, children. Today we'll read a very interesting poem. This poem is composed by Jean La Fontaine, and the title of this is The Acorn and the Pumpkin. What is the title? The Acorn and the Pumpkin. Let's read about acorn and pumpkin. How a foolish person thinks that the things are badly matched. He wants. Let us read a poem about a man who thought that some creations were poorly matched. There was a person in a rural area who thinks that nature has matched the things very badly and believed he could have designed them better. और उसे ये लगता था कि वो नेचर के कंपैरिजन में वो पर्सन ज़्यादा अच्छे से मैचिंग कर सकता था नेचर में चीज़ों की. Let's read his thoughts. The acorn and the pumpkin. Once there was a country bumpkin. Country means rural area. Bumpkin means foolish person. एक बार एक foolish person एक रूरल एरिया में था. Who observed a great big pumpkin. और वो क्या देख रहा था? He was watching a big pumpkin. Pumpkin is a very big vegetable ना. So he was watching over there. To a slender stem attached. कहाँ पर था? Pumpkin छोटी छोटी सी स्टैम पर ग्रो करता है, राइट. पम्पकिन का कोई बड़ा पेड़ नहीं होता, छोटी छोटी नीचे की तरफ ही ब्रांचेस पर वो ग्रो करता है. वाइल अपॉन एन ऑक ट्री नरिश्ड. जबकि जहाँ पर वो बैठा हुआ था वहाँ पर एक ओक का बड़ा सा पेड़ था. एंड लिटिल एकर्न्स ग्रीव एंड फ्लरिश्ड. और उस ओक के ट्री पर छोटे छोटे से एकर्न थे. अब उसने क्या सोचा? बाह, सैड ही, दैट इज़ बैडली मैच. उसने सोचा अरे ये तो बहुत गलत मैचिंग है. इतना बड़ा पम्पकिन एक छोटी सी स्टैम पर है और इतना छोटा सा एकर्न इतने बड़े ओक के ट्री पर है. दिस इज रॉन्ग मैचिंग ऑफ नेचर. इफ डिस्पाइट माई हम्बल स्टेशन आई हैड अ हैंड इन दिस क्रिएशन. अगर मुझे सोसाइटी में ये पोजीशन प्राप्त होती कि मैं क्रिएशन में कुछ चेंज कर सकूं, नेचर को मैं क्रिएट कर सकूं, तो मैं क्या करता? पम्पकिन्स ऑन द ऑक्स वुड बी एंड द अकर्न लाइट एंड लिटिल. वो क्या करता? पम्पकिन जो इतने बड़े बड़े पम्पकिन हैं उनको वो ऑक ट्री पर लगाता और छोटे छोटे एकर्न को उस स्टेम पर लगाता जहाँ पर पम्पकिन ग्रो करते हैं. ऑन दिस पम्पकिन स्टेम सो ब्रिटल वुड बी प्लेस्ड बाय क्लेवर मी. क्यों? क्योंकि जिस छोटी सी स्टेम पर पम्पकिन है जिसे कोई भी आसानी से तोड़ सकता है, वहाँ पर मैं छोटे छोटे एकर्न को प्लेस करता, ग्रो करता. Then fatigued with so much thought, फिर इतना ज़्यादा सोचते सोचते वो बम्पकिन थक गया. He rests beneath the oak tree sought. और उसने क्या किया? जिस oak tree को वो देख रहा था उसे देखते देखते वो उसी के नीचे सो गया. He soon in slumber found repose. और रेस्ट करते करते उसकी आंख लग गई, उसे नींद आ गई. बट एलेस, लेकिन एकदम से बड़े ही दुख की बात है. एन अकर्न फॉलिंग ऑन द स्पॉट वेयर ही ले स्प्रॉलिंग. एक एकर्न. व्हाट इज एकर्न? एकर्न इज द फ्रूट ऑफ ऑक ट्री. वो एकर्न उस पर्सन की ऊपर आकर गिरा. On the spot where he lay sprawling, hit him plump upon the nose. और वो उस ओक ट्री के नीचे लेटा हुआ था. एकर्न कहाँ लगा? एकर्न उस पर्सन की नोज पर आकर लगा. Up he jumped. और जैसे ही उसकी नोज पर वो एकर्न लगा वो सोते सोते उठ गया और उठकर उसने जंप किया. A wiser bumpkin. Wiser bumpkin means a foolish person who was thinking that he is very wise. Gosh, he said. उसने कहा, oh God, suppose a pumpkin came falling on my face. सोचो
अगर मैं इस पेड़ के नीचे सो रहा होता और यहाँ एकॉर्न की जगह पम्पकिन मेरी फेस पर आकर गिरता तो क्या होता? आफ्टर ऑल, इफ आई हैड मेड थिंग्स, I'll allow that I am afraid things might be somewhat out of place. अब उसने मान लिया था कि जो मैंने सोचा था वो गलत था और मुझे चीज़ों से डरना चाहिए। जो चीज़ जहाँ है, नेचर ने जो चीज़ जैसे क्रिएट की है, दैट इज़ वेरी करेक्ट. नाउ दिस bumpkin understood that all the things nature has created, nature has matched, that is perfect. Okay, thank you.